टेम्पलेट ओपन करो। तो काय के अंदर मैकेनिकल में प्लम्बिंग टेम्पलेट का है। क्या करें सर आप? कंट्रोल एन। प्लम्बिंग नहीं है, ब्राउज प्लम्बिंग ओपन। ओके राइट। लिंक एट फर्स्ट है ना, आर्किटेक्चर की फाइल लिंक करो। वो जो आर्किटेक्चर की फाइल लिंक करो, उसके आर्टिकल की फाइल लिंक करो। उसमें जहाँ जहाँ जो जो अप्लायंसेस है जस्ट ऐड करो, उसके बाद में निकालो। सर इसमें लेवल्स डिलीट करना है। सर लेवल डिलीट करना पड़ेगा। डिलीट कर सकते तो मैकेनिकल में कर देना। हाँ सर।
वही में जाके ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पे सेलेक्ट किया था 12 इंच का बता रहा था, तो इसमें कुछ करना है। मेरी ये वॉल जो है 1 मिनट ठीक है। तो अगर मुझे कर दिया अंदर से ले, बाहर से ले रहा, बाहर से ठीक है, बाहर से ले लिया। अभी यहाँ पे ऐसा है उसके बोलते हैं तो नहीं आ रहा है। आपके इसी में कांट मूव पिन एलिमेंट बोल रहा सर, वो कांट मूव बोल रहा, पिन है बोल रहा, एलिमेंट पिन। एलिमेंट पिन है वो कैसा है, इसको नोट करो। पेन है तो ये पिन करो अल्हम्दुलिल्लाह। क्या करूँ सर अब? आ गया होगा हाँ। टॉयलेट है टॉयलेट होना, सिंक है सिंक होना, मेरे को एक बैठा बैठा मेरे को एक मिनट बताओ सर, मैं पूरा कर लेता हूँ। नंबरिंग फिक्स नोट फैमिली में से मिलाने का सर ये? फर्स्ट दिया था मैंने उसमें क्या
पहला अच्छा है ये। बहुत टप आ गया, हाँ प्रेस करो। इंसर्ट, लोड, प्लम्बिंग, फिक्चर्स, बाथटब कनेक्शंस। वाटर ले हुआ सर फ्लिप होगा, कहाँ हुआ? ओपन होगा, प्रेस करना है। देख लो फर्स्ट, आपको ड्रिंकिंग वाटर का है। फाउंटेन है सर। आप वो ना लगाते लाइब्रेरी में सिंक रहेगा कोई भी। सब सिलेक्ट कर रही है सर आप? आपको सिलेक्ट किया है तो बात तब किधर लगा? जस्ट लोड करा सर। क्या वाटर क्लोजर है? हाँ, इतना वाला उसकी साइज बढ़ाना पड़ेगा सर। रिजिड पाइप करो। काम करो, प्रेस करो, स्केल करो होता है अंदर, वही प्रेस करो। छोटा बहुत रास्ते चला नहीं, क्या कर सकते हो? ऐसे यूनिनर सिंक और जो बाथटब का है अपना यहाँ का रिप्लेस करो, होगा। वैसे ही जस्ट प्रेस करते हो।
इसको ये इसको लाइसेंस को हाँ मैं आ सकता हूँ पूछो सर देख इसको मेरी सर जहाँ तक मेरा ख्याल है नहीं हो सकता। तो सर ने इससे पहले बिठाए थे ना तो पूरे वही साइज के थे सर। ये प्लान है नहीं ये प्लान नहीं था सर, वो प्लान में कितने होंगे शायद फिर है ना। थोड़ा प्लान बड़ा दिख रहा है हाँ सर प्लान भी बड़ा दिख रहा। इसमें भी यूज कर सकते हैं। मैं आगे बोलता हूँ कौन सा चीज़ करना है। ठीक है ना मैम, बेसिकली फ्री में सीखो आप मटेरियल सेलेक्ट कर दो। करना पड़ता है आर्टिफिशियल तो ये बोलो सेम टाइम गाइस प्लीज कम 5:15 5 बजे नमाज पढ़ो जो पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। टुडे इट वाज टू लेट आई एम नॉट गोइंग टू वेट, आप भी प्लीज, और आप यू आल्सो केम लेट टुडे एंड ओके। और भी कुछ बच्चे लेट आए थे, शायद आप भी थोड़ा देर से आए थे, यहीं से था डिजाइन का भी हमारे से तुम्हारी थर्सडे फ्राइडे सैटरडे टुमारो ड्राफ्टिंग इज देयर फॉर यू। थर्सडे फ्राइडे सैटरडे इन्फॉर्म करें ना सर चल रहा है ना कर इन्फॉर्म कर क्लास में जा करके 6 बजे तक यारी नहीं 5 बजे तक वर्कशॉप का काम अपना अलग है ऑफिस हेलो प्रॉब्लम तो सर क्यों फिर क्या नाम अरे वो इंस्टॉल करके दे दो रेविट की निकाल लिया नेट से की डाल दिया कहाँ से निकाला इससे सर दिखाया ना ऑटोडेस्क से ऑटोडेस्क से। निकाला गया निकालना पड़ता नहीं जी हमारी क्लास यहाँ पे 10 मिनट है ना सर से पूछना पड़ेगा। सर 1 मिनट सर ये प्लम्बिंग फिक्सर जो अपन बैठा रहे सर ये इसको स्केल नहीं कर सकते सर नहीं कर ये छोटे उसको जाके एडिट टाइप में जाके फैमिली में जाके बना अच्छा क्योंकि सर ये ऑटो कैड में इतने बड़े इसमें छोटे तो एडिट टाइप में जाके बना सर बड़ा फैमिली में जाके वो क्वेश्चन सर कौन सा क्वेश्चन कब से सेट करो सेट करो परसों लगा ये फरज कहाँ जा रहा सर बोले सर एडिट टाइप में फैमिली में जाके बना सकते हो बोले सर अगर जान दो सर इतना जान दे तो छोड़ छोड़ के भाग रहा मेरे भाई का लड़का कब से यहाँ बैठा है इधर एक बिजी था मैं Assalamualaikum.